हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास 11th इंग्लिश का चैप्टर नंबर 5, यूथ एंड द टास्क अहेड, जिसके राइटर हैं करण सिंह। इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1, व्हाई डज द ऑथर से डैट द पीपल हु बिलोंग टू द पोस्ट इंडिपेंडेंस जनरेशन शुड नॉट टेक इंडिपेंडेंस फॉर ग्रांटेड। इस क्वेश्चन का आंसर है, The author says that the people who belongs to the post-independence generation should not take independence for granted. They should realize the importance of independence. The maintenance of strengthening of independence is more difficult task than its attainment. अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। तो क्वेश्चन नंबर 2 है, द राइटर फील्स दैट द यूथ कैन बी अ ग्रेट सोर्स ऑफ पावर टू द नेशन। वाई डू यू एग्री विद हिम? गिव रीजन फॉर योर आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर है, Yes, it is true that the youth can be the great source of power to the nation. It is important an immense burst of idealism and energy in the youth through which they can safeguard our great nation founded on the twin ideals. They constitute an immense reserve of strength which if properly canalized it can prove to be a great source of power to the nation. अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पे। क्वेश्चन नंबर 3 है, A mere desire to be of source is not enough. It must be accompanied by the ability to do so effectively. What are the abilities the writer feel the youth should be equipped with to be able to serve the nation? इस क्वेश्चन का आंसर है, द राइटर फील्स दैट द यूथ शुड बी इक्विप्ड विद फिजिकल इंटेलेक्चुअल पैट्रियोटिक स्पिरिचुअल एबिलिटीज सो दैट दे सर्व द नेशन इफेक्टिवली। द नेशनल कैडेट क्रॉप्स द फिजिकल फिटनेस स्कीम एंड अदर सिमिलर ऑर्गेनाइजेशन प्ले अ फेवरेबल रोल इन द बिल्डिंग ऑफ द स्ट्रेंथ ऑफ यूथ। They should also excel themselves in the field of science and technology. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4, Having muscles of iron and nerves of steel means, इस क्वेश्चन का आंसर है, Being both physically and mentally strong. इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। तो क्वेश्चन नंबर 5 है, Beside physical endurance, the author talks about the other three qualities that are essential for the defense personnel. Which are they? इसका आंसर है, Beside physical endurance, the author talks about the three other qualities that are essential for the defense personnel. These are the qualities of discipline, teammanship and corporate progress. इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे। क्वेश्चन नंबर 6 है जिसमें हमें सही आंसर को टिक करना है। इसका आंसर है, वी मस्ट बी इंटेलेक्चुअली सुपीरियर टू मेक प्रोग्रेस इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 है, अकॉर्डिंग टू द ऑथर दोज अंडरगोइंग हायर एजुकेशन कॉन्स्टिट्यूट द प्रिविलेज्ड एलाइट। Why does he think so? And what does he expect them to do for the nation? इस क्वेश्चन का आंसर है, According to the author, those undergoing higher education constitute the privileged elite because in the developing countries like India, large number of children are still unable to acquire primary education. The children who get higher education must repay their debt to society by not wasting a single moment of academic life in future or disruptive pursuit. इसके बाद क्वेश्चन नंबर है 8। क्वेश्चन नंबर 8 है, The writer wants that the educated youth must keep themselves away from some futile pursuits. What are the futile pursuits he is hinting at? This question answer hai, the writer means that the educated youth must keep themselves away from futile pursuit. It means that they should not getting involved in party politics and intrigues. इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 है, व्हाट अकॉर्डिंग टू द राइटर इज क्रूशियल टू द सक्सेस ऑफ डेमोक्रेसी। इस क्वेश्चन का आंसर है, अकॉर्डिंग टू द राइटर द यूथ ऑफ इंडिया मस्ट कल्टीवेट डीपर पैट्रियोटिज्म विच ट्रांसेंड्स ऑल पेटीनेस एंड एक्सक्लूसिविज्म एंड क्रिएट इन अवर यूथ अ डीप अर्ज फॉर नेशनल यूनिटी एंड प्रोग्रेस। दिस कैन रिमूव करप्शन फ्रॉम अवर कंट्री एंड इंस्पायर अवर होल प्रोसेस ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट विच इज सो क्रूशियल टू द सक्सेस ऑफ अवर डेमोक्रेसी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। क्वेश्चन नंबर 10 है, ऑल इज कंटेंट इन डैट वन सिंगल एडवाइस। विच एडवाइस ऑफ श्री अरबिंदो इज द ऑथर रेफरिंग टू? इस क्वेश्चन का आंसर है, अकॉर्डिंग टू द ऑथर द यूथ ऑफ अवर कंट्री आर गिव प्रेफरेंस टू वन वर्क वन एम। ऑल दिस एफर्ट्स शुड बी डिवाइडेड टूवर्ड्स द सर्विस ऑफ नेशन। ही वॉन्ट्स दैम टू सेक्रीफाइस एवरीथिंग सो डैट अवर कंट्री मे रिजॉइस। इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पे। क्वेश्चन नंबर 11 है, Why does the writer say that it is important to accept all human beings are inherently divine? इसका आंसर है, The writer says that it is important to accept all human beings are inherently divine. They will raise the dignity of the individual and cut across all narrow barriers and distinctions. The people belonging to all faith live together in peace and harmony. इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 के दो पार्ट हैं। ए सबसे पहले पढ़ेंगे ए पार्ट। ए पार्ट है, What is the writer referring in these lines? इसका आंसर है, The writer is referring to avenues in these lines. B
B part, what according to writer will be the result of such an activity is considered, according to the writer, the result of such activity built the fabric of great nation. अब है क्वेश्चन नंबर 13. क्वेश्चन नंबर 13 है, द राइटर लिस्ट आउट ए नंबर ऑफ टास्क दैट द यूथ कैन टेक अप फॉर द प्रोग्रेस ऑफ द नेशन. हाउ डज ही सजेस्ट दिस टास्क कैन बी अकम्प्लिश्ड. इसका आंसर है, द राइटर टॉक्स अबाउट द नंबर ऑफ टास्क दैट द यूथ कैन टेक अप फॉर द प्रोग्रेस ऑफ नेशन. देयर सिविल डिफेंस मस्ट बी स्ट्रेंथन्ड इन अर्बन एंड रूरल एरियाज. नेट फर्स्ट एड एंड ब्लड बैंक सेंटर्स मस्ट बी एस्टैब्लिश. कम्युनल हार्मनी शुड बी मेंटेन्ड एंड द होल प्रोसेस ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड द कंस्ट्रक्शन मूव्स. हमने इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन पढ़ लिए हैं. अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना. थैंक यू.